आज हमारे पास ये बेसर आया है जो कि शॉर्ट बता रहा है। ये पावर बोर्ड में मैं इसको पावर लगा रहा हूँ और लगाते ही हमारा सीरीज बोर्ड ऑन हो जाता है। इसका मतलब ये है कि हमारा ये बेसर जो है वो शॉर्ट है। और इसका मैंने सर्किट ओपन किया है। ओपन करके मैंने देखा है तो इसके ये जो साउंड आईसी हैं ये और ये दोनों साउंड आईसी फट चुके हैं। ये करीब से मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखें, ये यहाँ से फटा हुआ है और ये भी जला हुआ है और नीचे से सर्किट भी जल चुका है। और मैंने चेक किया है इसके ये जो मेन रेक्टिफायर हैं ये हीटअप होने की वजह से ओपन हो चुका है, ये जो एक है, और इसके साथ ये जो एक रेक्टिफायर है ये शॉर्ट है। और दोस्तों अब हम इन आईसी को चेंज करेंगे और फिर देखेंगे कि हमारा मसला हल होता है। तो इसको ओके करके आपको मैं नेक्स्ट वीडियो में दिखाऊंगा कि हमारा ये बेसर ओके हो चुका है। वीडियो अच्छी लगे तो मेरे चैनल को लाइक और फॉलो कर दें प्लीज़।